हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में जानते हैं बैद्यनाथ श्वासकुठा रस के फायदे, नुकसान और सेवन करने की पूरी जानकारी। अब जानते हैं बैद्यनाथ श्वासकुठा रस के होने वाले फायदे और उपयोग। तो इसका उपयोग टॉन्सिल, दमा, खांसी के इलाज के लिए इसका उपयोग किया जाता है। इसके अलावा इस दवा का उपयोग करने से एनोरेक्सिया और बदहजमी से भी छुटकारा दिलाने में मददगार है। इसका उपयोग अस्थमा, सांस की तकलीफ, क्रोनिक ब्रोंकाइटिस आदि के उपचार में किया जाता है। अब जानते हैं बैद्यनाथ श्वासकुठा रस के इंग्रेडिएंट्स के बारे में। तो इसमें काली मिर्च, पिपली, अदरक, शुद्ध गंधक इत्यादि आयुर्वेदिक पदार्थों से इसे बनाया जाता है। अब जानते हैं बैद्यनाथ श्वासकुठा रस के सेवन विधि के बारे में। तो इसकी 1 से 2 टैबलेट दिन में 2 बार सुबह और शाम भोजन के बाद या पहले ले सकते हैं। यह परंपरागत रूप से शहद या गुनगुने पानी के साथ ले सकते हैं। अब जानते हैं श्वासकुठा रस के नुकसान के बारे में। तो श्वासकुठा रस के कोई साइड इफेक्ट नहीं है। इसे 100% आयुर्वेदिक पदार्थ से बनाया गया है। लेकिन श्वासकुठा रस को लेने के बाद आपको हेल्थ में कुछ इश्यू लगता है तो इसका सेवन करना बंद कर दे और डॉक्टर की सलाह जरूर लें। श्वासकुठा रस आपको कोई भी मेडिकल शॉप में या मार्केट में आराम से मिल जाएगा। वैसे तो आप ऑनलाइन भी परचेस कर सकते हैं। बात करते इसकी एमआरपी के बारे में। तो एमआरपी 99 रुपीज़ इसकी एमआरपी है और आपको 80 टैबलेट मिलती है। फ्रेंड्स, ये है श्वासकुठा रस की पूरी जानकारी। अगर आपको किसी प्रकार का सवाल हो तो आप कमेंट में पूछ सकते हो फ्रेंड्स। ठीक है, धन्यवाद।